Thank you, Rajeev ji, for such a nice introduction. I started trading once. I remember how I got introduced to trading. I was in Lucknow doing my residency program. My brother, it was around 2006. My brother was ordering something, some technology shares he was buying. And I asked him, what is this? This was my exposure first time to this. Then I made it some money. I also made some money. I had some little bit of money. So I entered into mutual funds and all that. So I can do more. So trading, I started trading and then I lost money. As usual, 2006 में मेजर में गया, but पैसा बहुत कम था तो वो इफेक्ट भी नहीं हुआ, so it was like that. If जो ट्रेडर्स उस जमाने के होंगे, if they remember मेजर में क्रैश हुआ था 3700 से 3300, as well as life and that was my first, नहीं बोले ऐसा ऊपर ही नहीं जाता, और then it has been a long journey through 2011, बहुत सारे लोग जानने वाले हैं, यहाँ बड़े-बड़े ट्रेडर्स हैं, I'm a little nervous today. जो भी गलतियाँ हैं वो मेरी इस बेहेव आई डोंट लाइक हैवी पार्टिसिपेशन ऑल्सो बीच में इंटरेक्शन भी करना है क्योंकि क्या होगा ये नंबर्स हाँ व्हेन प्रोग्राम वाज डिसाइडेड वी वर लुकिंग फॉर स्पीकर्स आई वाज प्रिपेयरिंग एक्चुअली वन सेशन बट वो सेशन में मुझे जो इम्पार्ट करना था इट वॉज एक्चुअली नॉट कमिंग एंड गेटिंग कम्प्लीट सो आई डिसाइडेड टू लेट्स डू इट इन टू पार्ट्स एंड I have already spoken about psychology in few sessions. So I said, let somebody else take over. Though I requested Manshuji to please take over psychology. He has done a lot of statistics work. I will take over statistics. So let's interchange our goals and move forward from here. अच्छा आपने वैसे इंटरस्टेलर कितना लोगों ने देखी है? एक बार. Anybody else? Interstellar. ये मेरा ब्लॉग है राइट समटाइम्स ऑन दिस ब्लॉग इसमें जो नंबर्स हैं ये रफली 1000 या 1500 जो स्टैटिस्टिक्स हैं जो यूज किए होंगे उसमें जो मुझे लगे मेरे को यूजफुल है माई फ्रेंड सम अदर स्टैट्स मोर यूजफुल और इजीली एक्सेसिबल तो आप उनको यूज कर सकते हैं बट दीज आर द स्टैट्स व्हिच आई फाइंड एवरी ट्रेडर शुड नो ए एंड बी दे कैन ऐड एन एक्स्ट्रा डायमेंशन टू दीज स्टैट्स to their trading strategies through these statistics called numbers. Okay? Group का introduction introduction दे ही दिया हम लोग की meetings regularly होती हैं see what मैं उनसे share करता हूँ मतलब lot of things वो he is my call guy यार yesterday I told him मेरे को problem है call introduction में ये करना है and he says 99% so I thank him introduction he has worked very hard for this conference. So I tell you, people would rather lose money, be lazy and lose money rather than work little harder and earn lots of money. But that is the nature of man. That is why I told you, don't watch industry. It explores the mind as well as the universe. So, let's begin with my presentation. Not everything that can be counted counts, and not everything that counts can be counted. We all know that. It's a information age. As we all know, the information. जब व्हील इन्वेंट हुआ और अभी जहां तक हम पहुंचे हैं इंफॉर्मेशन यूज टू डबल इन से 1500 इयर्स कैन एनीबॉडी गेस व्हाट इज द रेट ऑफ डबलिंग ऑफ इंफॉर्मेशन नाउअडेज इट्स ऑलमोस्ट 4 इयर्स पूरी इंफॉर्मेशन इन द वर्ल्ड इज गेटिंग डबल्ड एवरी 4 इयर्स सो दिस इज द काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन वी आर बीइंग हैमर्ड टुडे सो वी हैव टू बी सिलेक्टिव वी हैव टू बी चूजी एंड वी हैव टू बी अलर्ट आल्सो ये इट्स ऑल मैथ्स For me, how I used to see math problem, is like biology. If you have 4 pencils and I have 4 apples, how many pancakes will fit on them? This is what math problems seem to me always. But
purple because the aliens were there. Actually, मैं ऐसे ही था. When I started my grade journey, Marshall जी ने stats वगैरह introduce किए कि this is now Excel में मैं उसे सीखा. हमारे एक दूसरे friend है जो हैनी देवे जो उनसे मैंने मैं desktop के बहुत सारे tips सीखे. तो we'll start with few basic stats and then we'll switch over to higher level stats जो मतलब मुझे लगता है. Most of them are quotes from books. Nothing is original. These are masters who have researched, dedicated their lives to their fields of research, and they are passionate about their work. Trading mastery. Genius and mastery, Malcolm Gladwell says, it's roughly 10,000 hours of immersive learning needed. अच्छा जब ये stats मैंने इनकी बुक में पढ़ा तो मैंने बोला, is there a study which has done that? And there's a published study for this. I think Massachusetts, yeah, but somebody just said, I don't know why a book. Can go to the तो 10,000 hours of immersive learning के बाद that whatever concept, whatever thing you are doing, it becomes part of your system, partly. Just like driving. आप driving में you never consciously think what is driving. Or something else, हम लोग के लिए surgery मतलब कर जानते होंगे after X surgery, it becomes automatic. But for somebody else, we don't think. But for somebody else, it seems to be a different thing. It's just run of the mill for us. Because we have done that and that has become part of our nervous system. तो आप लोग पहली चीज जितने भी ट्रेडर्स हैं मतलब सीनियर ट्रेडर्स नए ट्रेडर्स आप लोग अपने उसमें कैलकुलेशन कर लीजिएगा कि हाउ मेनी आवर्स यू हैव डेडिकेटेड टू दिस टाइम पास लर्निंग और ट्रेडिंग. 10,000 आवर्स वुड बी अ बिग बिग मतलब इट वुड टेक अ लॉट ऑफ इयर्स मास्टर मेनी आवर्स. पहली चीज ये है कि दिस इज अ स्टैंडर्ड. सो ट्रेडिंग में अगर आपको मास्टरी चाहिए बहुत कम है बहुत सारे इंजीनियर्स बहुत सारे लोग ये सब चीजें जानते हैं. जस्ट एन इंट्रोडक्शन एंड रिविजन. अपन जो भी करेंगे व्हाटएवर वी डू उसमें से 80% एक्टिविटीज बिजनेस बट इज ओनली 20% व्हिच विल बी प्रोडक्ट बट वी डोंट नो बिफोरहैंड. जब कहते हैं क्या होता है व्हाट हैपेंस देन वी डू इट अगेन एंड अगेन देन वी गेट टू नो व्हाट 20% इज प्रोडक्टिव. सो एज एन एग्जांपल व्हेन वी ट्रेड सपोज वी आर few indicators. So what we do, अपन कर रहे हैं, बहुत सारे indicators reject करते जा रहे हैं, बहुत सारे indicators reject करते जा रहे हैं. So that is unproductive. But 20% के लिए आपको पहुँचने के लिए you have to do that. जब आपको 20% का idea हो जाए, then focus more and more time on that 20% because that will be producing 80% of the results. Next stage क्या है? उस 20% का भी कुछ 20% हो सकता है. You can take it to the next level. और उसका भी you can go to any level, but 3 or 4 levels are easily possible. Last week, I was saying that there will be one thing which you need to do. But at that point of time, you have to continue one thing. So, you have to be like experiment and selective 20%, move forward again. Usme se jo 20% mein se wo hai, further 20% and that. Lot of time will be wasted in the 80%, but you cannot do anything about that. Compound interest, why are you going to compound interest? Sabko pata hai, main sawal ko. When I was discussing compound interest with somebody, the main focus of all of us in compound interest is, can anybody say what is our main focus? Whatever. I guess it is about, for me, I have done some compound interesting for myself, deciding my target for the next 30 years when I retire. Generally speaking, what is the most important factor? Is about getting your persistence. रिटर्न्स पे फोकस नहीं करना है. दिस इज द एक होम मैसेज. अगर यहाँ से एक चीज लेने तो रिटर्न से फोकस नहीं करना है. इंक्रीज योर कैपिटल इंक्रीज योर टाइम. किसी भी सक्सेसफुल ट्रेडर का बेंचमार्क अपन ने शेयर भी किया है. लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स आर द ओनली बेंचमार्क. इट शुड बी अबाउट 15-20 इयर्स. अब शॉर्ट टर्म में द फोकस ऑफ ऑल ऑफ अस इज जनरली रिटर्न. सो जस्ट साइकोलॉजिकल मेजर लाइक वी हैव टू रिमूव आवरसेल्फ्स फ्रॉम रिटर्न्स टू समथिंग एल्स व्हिच इज इंक्रीजिंग आवर कैपिटल. हाउ विल यू डू दैट? बैक बोरोस की जो करना है. यू आर नॉट मदर टू दैट. बट डोंट फोकस ऑन द रिटर्न्स.
किसी भी तरह कैपिटल जो है रिक्वायरमेंट वो बढ़ाई है एंड देन फोकस ऑन टाइम. आपको शॉर्ट टर्म में नहीं, मेरे को अभी कभी 100% चाहिए इस साल. इट कैन नॉट वर्क दैट. माइट हैज नॉट वर्क फॉर मी. माइट बी मेरे से बेटर ट्रेडर्स एंड माइट हैव वर्क. आई नो कुछ ट्रेडर्स हैं जिनके लिए वर्क करता है, बट मेरे को अपने गोल्स पता चल गया. मैं नंबर तीन पे आया हूँ. जैसे नंबर तीन में राहुल द्रविड़ का लिमिटेड टैलेंट से पता है, पर उसकी लॉन्गेविटी बहुत है टेस्ट मैच में. तो भैया सेशन बाई सेशन खेलना है, ऑफ स्टंप की बॉल को बाहर छोड़ना है, मेरे को मतलब नहीं है. मुझे पता है कि जब मेरे लेग पे आएगी तभी खेलना है, कोई जरूरी नहीं है. बट देन लॉन्ग टर्म सर्वाइवल इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर व्हिच आई हैव लर्नड इन लास्ट 8 मंथ्स. इट्स नॉट अबाउट शॉर्ट टर्म इंट्राडे, और इट्स अ टाइम ड्यूरेशन का फैक्टर नहीं है. इंट्राडे में भी इफ यू आर ट्रेडिंग यू हैव टू थिंक ऑफ लॉन्ग टर्म. सो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, फॉरगेट दिस, डोंट फोकस ऑन रिटर्न्स, फोकस ऑन कैपिटल एंड फोकस ऑन टाइम. उसके इंडिकेटर्स भी एलिगेटर इंडिकेटर्स फॉरगेट इज नेम मात्र जिनके एलिगेटर इंडिकेटर्स हैं बिल विलियम्स फोकस गार्ड ऑफ. उसने क्या बोला है कि अगर विमर्श मतलब उसने केवल सेविंग का प्रिंसिपल ये है, एवरीथिंग इज इन ऑर्डर, इट डजंट लुक दैट वे. सो दैट मींस अ पार्ट ऑफ अ बिग सिस्टम वुड एक्चुअली रिफ्लेक्ट ऑल द फैक्टर्स ऑफ अ सिस्टम इटसेल्फ. अगर क्लाउड रैंडम दिख रहा है, अगर क्लाउड का एक प्रॉब्लम है तो क्लाउड. मैं अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूं, हमेशा ये बोलता हूं कि द वे यू डू एनीथिंग इज द वे यू डू एवरीथिंग. सो अगर आप ट्रेडिंग के अलावा अगर आप बैलेंस नहीं हो, दैट विल रिफ्लेक्ट इन योर ट्रेडिंग. यू कैन नॉट सिंपली डिटैच टू दिस. द वे यू डू एनीथिंग इज द इट्स रिफ्लेक्टिव ऑफ योर कंप्लीट होल. तो उसने क्या बोला था, बिल विलियम्स ने, अगर रिवर है आप रिवर के एंड में जाके एक पत्थर लगाओगे ना, कुछ नहीं होगा. तो वही पत्थर जहाँ रिवर स्टार्ट हो रही वहां जाके लगा दोगे ना, देयर कैन बी ड्रामेटिक चेंज इन द रिवर. इनिशियली कुछ नहीं, हल्का सा डिफरेंस है, बट एज एन एज टाइम इंक्रीजेस द डाइवर्जेंस इंक्रीजेस. ओके, मैं बोलियर ग्रो करने के बीच में कुछ कुछ इलस्ट्रेशंस भी हैं. स्टैटिस्टिक्स को बहुत ज्यादा फोकस करने से क्या होता है, एंड यस चार्ट दैट शोस व्हाट यू माइट सी इफ यू लुक एट द माउंटेन इन फ्यूअर टाइम स्केल्स. अल्गुट्स जिसने अल्गुट्स इज अ डॉक्टर, इज अ डॉक्टर एंड अ ट्रेडर. ही ट्रेड डीप टाइम अपने पैटर्न पर सब लिखा है. उसने एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि रिवार्ड इन टू प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट should be more than risk into probability of loss. अगर आपका reward बहुत अच्छा है लेकिन probability 5% है, आप multiply करिए देखिए क्या होगा SL versus SL. So you should actually देखिए your reward is 100 and suppose risk is 50. Okay? Reward is 100, risk is 50 and probability of profit is only 25. Then what will happen is जो भी चीज हो सकती हो कि हाई ट्रेडर सिस्टम साइकोलॉजिकली बेस्ट लॉट ऑफ पीपल. I have to take 60% of time losses, but my win to loss ratio is dramatic. That happens with trend following. You have to avoid this sort of trades. आपको ये पता होना चाहिए before taking a trade. आपके Excel में, Math में, या paper में sheet में आपको लिखना है कि आपका Excel कहाँ पे. It's not that. Probability क्या है? Versus that. Probability कैसे पता चलेगी? Practice से. और एटलीस्ट व्हाट यू कैन डू इज लास्ट 10 टाइम्स जो वो पैटर्न आया या 5 टाइम्स आया तो क्या हुआ था उस स्टॉक. दैट इज द बेस्ट एंड द इजीएस्ट वे. आई वुड गो फॉर अ कंप्लीट बैक टेस्टिंग इफ यू वांट टू.
The main problem is, आपने स्मार्ट जितने कूद जाते हैं and then तीसरे या ये तो गलत है. We'll discuss lot of psychological issues which happen. Psychology is not to this talk, but थोड़ा थोड़ा आएगा बीच बीच में. So that thing you have to overcome by using this equation. Expectancy of a system. आपके पास कोई भी system हो, you have various system. आपको सिस्टम वो बैक टेस्टेड होना चाहिए कि नहीं, ये मैं आंसर नहीं दे सकता, बट आपको ये पता होना चाहिए कि क्या इट्स अ डेरिवेटिव ऑफ प्रीवियस एक्सपेक्टेंसी इज हाउ मच ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हाउ मच मनी यू आर गोइंग टू मेक प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग द एवरेज माइनस प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस टू द एवरेज. ये मेरा 2006 टू 8 का है. नो इट मींस मी इवन नाउ मतलब 11 12 तक मार्क्स आई विल मेक मॉडरेट टेस्ट एट अबाउट तो बहुत सारा पैसा मैंने तो इट इज लाइक क्या है साइकोलॉजिकल लॉसेस ले नहीं पाते स्टार्टिंग में लॉसेस ले नहीं पाते दैट इज अ प्राइस यू पे 0.8 टाइम्स हाउ 80% सिस्टम है क्या है सर्च क्या है अपने बैक टेस्टिंग में 100% सिस्टम में 0% लॉस व्हिच इज लाइक इम्पॉसिबल यू कैन नॉट अचीव दैट वंस यू अंदर तक ये जब आपके आ जाएगा कि आई कैन नॉट अचीव दैट इनसाइड Then you start some improvements. जब तक वो अंदर नहीं आएगा, you are looking for a holy grail system. It's a little like going in a circle. ऊपर जाओगे तो वो सर्कल नीचे लाएगा. But even then, you can what you can do is you can take your circles higher. थोड़ा सा करेंगे. So higher than model is reward. This is an example. 0.8 to 7 is 1,000. This is what. And what was it? 1.5. So you would look for a lesser system, but with a high day of loss. Then following the examples in mean reversion, scalping or go discuss नहीं कर रहे हैं ना, क्योंकि उनके dynamics अलग होते हैं, उनकी calculations अलग होती हैं. This is the basic concept. ये मैं बार बार repetition इसलिए है क्योंकि जो ये मैंने कि I don't want others to do that. So Kelly's formula कितने लोगों ने use किया है या पता है? At least I want people to raise their hands. Kelly, कितने लोगों ने please raise your hands मतलब that is our interaction with you. Kelly says, ये Kelly का क्या था basically gambling और casinos में probability calculate करते थे which later on came into trading itself. इसमें सबसे जबरदस्त काम सरगोटा ने किया था early days. There's a video book called as Fortune's Formula which हमारे उसमें एक बार present हुआ था. Discussion was a Kelly's formula. So, Kelly's formula आपको बोलता है कि कितना percent आपको bet करना है next trade day. How do you know that? So, there is win minus cost percent upon average profit by average loss. और जो लोग हैं वो नाम लिखते हैं at least. So that they can do their own R&D या reading whenever they have free time. क्या होगा बहुत सारी चीजें भूल जाएंगे. And then you will think, yeah, you know, but these statistics actually help me a lot. क्या पता है ऑप्टिमम बेट साइज फिर से बताओ इससे ज्यादा या कम करेंगे बेस्ट रिटर्न्स इसमें आएंगे वंस यू गेट दिस द बेस्ट रिटर्न विल बी दिस आप कुछ भी बेट करो 1% करो 50% करो इससे मतलब नहीं है ये ऑप्टिमम बता देगा कि आपको कितना करना है बट फॉर दैट यू हैव टू नो यूर स्टैंड So when my will person and what is in the point average profit by loss. The simplest statistic but helps a lot. Head se put agar website se hai, this is not good. Usne head sales ko liya hua tha. Usne bola ki 2 rupaye aate hain head saane pe tail saane pe 1 rupaye jaate hain. Means 2 is to 1. Aur us situation mein aur winning is 50-50. Random. So us situation mein apan kya karenge? What will we do in that situation? What should be our optimal betting size? Going back to the same equation, the calculator is 30%. Now, is it come? Is it?
हम देखेंगे कि चेंजेस तो केली पे आप लोग का मेरा एक वो है कि केली तो जरूर एक बार देखें फॉरवर्ड करने की कोशिश करें हाउ यू कैन यूज इट आपके पोर्टफोलियो में मान लीजिए स्टॉक्स आपको अगला बेट लेना है मतलब बेट का मतलब अगला ट्रेड लेना है आपको पता है 1% रिस्क है 100% उस सिचुएशन में यू हैव टू नो हाउ फॉर या हाउ लॉन्ग यू शुड वेट एफ एम ओ वालों के लिए ज्यादा एप्लीकेबल है शायद एज कम्पेयर टू कैश में भी क्या होता है बड़ी पोजिशन एक उसमें लेते हैं तो फिर वो आपको पता होना चाहिए बड़ी पोजिशन का फाल गेन नहीं सर इसमें कॉन्जिक्यूटिव लॉसेस का भी तो रोल आएगा वी कम टू दैट ऑर्डरिंग का क्या इफेक्ट होता है सो दिस इज चार्ट ऑफ द प्रीवियस पिछले जो नेशन है उसका चार्ट है ओके इसमें जो पे ऑफ रेशियो है ना वो सेव रहेगा हर बेट केलीज में एक बहुत बड़ा असम्पशन ये है कि हर बार टेल्स आने पर 2 रुपए मिलेंगे और हेड्स आने पर 1 रुपए देना पड़ेगा एवरी टाइम इट इज 2:1 और इफ यू वांट टू मेक इट 2:1 एवरी टाइम एवरी ट्रेड इट इज गोइंग टू बी द सेम ऑन दैट असम्पशन दिस इज हेल्पिंग मी अगर हम कन्वेंशनल टेक्निकल एनालिसिस करेंगे तो आपने स्टॉप लॉस अगर मान लीजिए 2 रुपए नीचे है और आपको अभी तक आपको ये सिखाया गया है कि ट्रेड चल रहा है तो चलने दे तो वहां पे अगर आप ये यूज करेंगे तो आपको रिजल्ट्स ठीक नहीं मिलेंगे अगर आप बिल्कुल फिक्स सिस्टम से चल रहे 2 रुपए नीचे का ट्रेड है और 4 रुपए ऊपर का मेरा प्रॉफिट ऑब्जेक्टिव है पर एवरी टाइम इफ यू आर डूइंग इट -2 and +4 देन दिस इज गोइंग टू वर्क वंडर्स पर आपके फिर आपको आपका डिसिप्लिन चाहिए मतलब एक्चुअली मैं आपके जब सिस्टम हो जाता है यू नो योर रिवॉर्ड बस खेली जब एक्सीड होगा मान लीजिए आपने बेट किया और एक्सीड हो रहा है then you have to try मतलब obviously this is क्या starting है खेली में आपको क्या starting में क्या बेट करना है वो है एग्जिट का आपको पता है 2:1 है अपना चूंकि ट्रेडिंग में क्या होता है कि बीच में कहीं भी एग्जिट होगा 1.5 होगा कभी कुछ होगा 7.14 what does this reflect it's a of 100 rupees you have to bet 7 rupees in this trade मतलब आपका एक्सेल यानी वो मतलब जो कैपिटल जो लगाना है ट्रेडिंग कैपिटल है उसका 7 रुपए लगाना है 7 rupees सर इसमें एक डाउट है ये जो 7% है ये हर बार का बेटिंग सही है अगर मेरी एक्यूरेसी 55% है yes. तो ये हर बार का बट सर मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग यू कैन फेस 15 कंसेक्यूटिव लॉसेस नो नो वी विल कम टू दैट दिस इज द क्वेश्चन जो मेरे को आया यू विल रन आउट ऑफ कैपिटल यस वी कैन रन आउट यू कुड यू कैन कभी It is possible for me to lose all 500 days sequentially also.
क्यों? क्योंकि छटपट ट्रेड के बाद भी लोगों का क्या assumption है कि 6 consecutive run के बाद तो probability होता है नो it is again 50-50 नहीं it is again 50-50 for that individual trade but in normal probabilistic scenario normal so you have to expect a losing streak of 13 consecutive trades in the system 500 trades में एक बार होगा 60% आपको पता होना चाहिए क्या होता है यूजुअली आपने हम लोग क्या करते हैं एक स्ट्रेटजी बनानी जबरदस्त शुरू के ब्रेकिंग और स्ट्रिक्शन इंडिकेटर के साथ तीसरे या चौथे वो लक पूरा बिजनेस लक हुआ दो में उसका तीसरे से शुरू हो गया और क्या हुआ शुरू हुआ आठ तक चला तो आपको जब ये होता है तो यू हैव टू नो दिस कैसे अपन पता करेंगे 100% of men did not know this came from his own picture. That's a good picture. It's a green and silver example. So this is like when the lights are on, your brain is on. Okay? There was a hashtag into that picture. Different life से लिया है essentially. Let us do an experiment. Percentage of rates अपन 1000 नहीं 100 लेते हैं. 100 किया. दिखा है changes. ये लोग ये भी change. It shows the consecutive losing streaks कितनी हो सकती है. मैं सिर्फ इस पे जाऊंगा ये मॉडल का ना सिमुलेटर है और एक नॉर्मल कैलकुलेशन आप इस शीट को पढ़ लें ये ना कि कुछ फ्रॉम वेबसाइट मैंने वाज डूइंग रिसर्च फॉर माय सेल्फ एंड देन आई दैट इज हाउ इट केम मेरे को लगा कि नहीं बताना जरूरी है लोगों को एटलीस्ट दे नो कि दिस इज पॉसिबल लूजिंग स्ट्रीक नंबर अपन को ये पता करना है लॉस प्रोबेबिलिटी मान लीजिए पता है लेट अस डू फॉर 50% सिनेरियो कुछ इधर इजी सी है 100-150 हैं अपने को ये पता करना है कि कितने लूजिंग स्ट्रीक्स नॉर्मली हो सकते हैं हाउ मच 5 से बॉदर होंगे अपन की 10 से होंगे यू कैन इंटर दैट लेट अस डू 5 होंगे सो दिस इज द रिजल्ट एक बार कंसेक्यूटिव 5 लॉसेस आपको आ सकते हैं इसकी प्रोबेबिलिटी 80% व्हिच इज प्रीटी हाई इट्स ऑलमोस्ट सर्टेन दैट इट्स गोइंग टू हैपन इन 100 ट्रेड्स 50-50% कंटीन्यूअस लूजिंग स्ट्रीक इसमें सर अगर 50000 ट्रेड्स कर देंगे तो इट विल राइज टू 16 कंसेक्यूटिव हां कुछ भी वो लाइक एक बार देखिए ट्रेड नंबर ऑफ ट्रेड्स 50000 ट्रेड्स या Does anybody is a lifetime possible? I don't know. Intraday. Sir, tell me. I've seen Deepak hit rates very well. Or bhi log hai, I'm not name. Masters better than this, mujhe log nervous hai. 50,000 karna? Let us do that. Kitne number hai? 100? Ye 16 aana chahiye. Probability 50 theek hai. नहीं नहीं नंबर
कितनी लाइक अगर हम एक्यूरेसी डालते हैं नहीं नहीं वो डालोगे नहीं लूजिंग स्ट्रीक में आपको उसकी प्रोबेबिलिटी बता रहे हैं मतलब तुमको एक ही चाहिए कि हजार की चाहिए वो बता देगा ओवर 16 16 16 का बेस्ट इज इसके 1 आपको यहाँ पे कम लगा 16 को पता करना है क्या हो सकता है इससे क्या अच्छा ही क्या है कि हमको पता रहेगा तुम लोग प्रिपेयर्ड मेंटली टू बेट अकॉर्डिंगली स्टार्टिंग में ये स्ट्रीक स्टार्ट हो गया तो
Yes. Formula, this is a calculation. 1 minus bridge minus loss. इसमें जो ब्यूटी है वो क्या है हाउ कैन यू डिक्रीज योर स्पेस का कोई हैज टू बी जीरो राउंड इट ऑफ इट हैज टू बी जीरो नथिंग मोर देन जीरो इज एक्सेप्टेबल 5 2 1 भी नहीं हो सकता इट हैज टू बी जीरो आप कैसे करोगे मैं सबको एक्सप्लेन कर रहा हूं हाउ यू कैन डू इट हाउ आई डू इट आपका जो कैपिटल है यू हैव टू इंक्रीज दैट कैपिटल और डिवाइड इट टू मोर यूनिट्स So hypothetically, अगर किसके पास 10 लाख हैं, so 5 में distribute करके interest दे रहा, divided into 20, at least. So this 5 will actually increase 20. अगर जो decimal है, तो decrease. This is very important for all of us to take from this topic. कि number of units have to be increased. Clear है, कोई doubt नहीं है कि discussion का point है. Have to be increased in your performance, either by increasing or capital. अगर नहीं होगा तो डिक्रीजिंग दर इस मतलब हाउ यू डू दैट इसको स्प्लिट करो अपने पोर्टफोलियो को एक मत मान थिंक ऑफ इट एज स्टडी पोर्टफोलियो मतलब डाइवर्सिफिकेशन यस नंबर ऑफ यूनिट्स हैव टू इंक्रीज टू इंक्रीज योर रिस्क ओनली इन द लॉन्ग रन दिस ओनली वर्क्स आपका मेन ऑफ होगा पहला चीज है वो फैक्टर है बट दिस विल इट इज अवेशन और ये तो है और या फिर ये आप करते रहो इट इज लाइक होली ग्रेल को बर्बाद करने का होगा इसमें फोकस करना द ओनली थिंग यू कैन डू प्रैक्टिकली इज दिस हमें क्लियर इसको अभी तक सबको क्लियर है इसको प्रैक्टिकल यूज कैसे करेंगे सर सर मैं बहुत सिंपल है बट इट्स वेरी सिंपल आई एम नॉट अ फ्यूचर्स ट्रेडर रिस्क होता है तो मेरे को पता रहता है कोरिलेशन वाला पार्ट मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया क्योंकि इट विल बहुत बड़ा होना था सो आई स्प्लिट माई दैट इंटू 20 या कोई छोटा पोर्टफोलियो में स्प्लिट करने में 20 साइकोलॉजिकली डिफिकल्ट होता है 5 लाख को 20 में स्प्लिट करना 5 लाख वाला 2 लाख का एक ट्रेड ले सकता है ऐसा उसको लगता है दैट हैज टू बी क्लियर फॉर एवर फिनिश इट अप 5 लाख को 20 25 में इंक्रीज करें मतलब स्प्लिट करें पैसा तो बाद में मिल जाएगा स्प्लिट करें सो 5 लाख से 20 कितना होगा 25000 So why should not you allocate more capital towards that and trail your stock? Do that. कोई नहीं करना चाहता। इनका initial को है ना? सी आपका अगर 5 लाख है 25,000 है आपका 10 लाख हो गया फिर से मान लो उसी में कर रहे हो तो वो तो डबल हो गया ना 50,000 हो गया। I thought you said still it is unit are increasing in the ratio of your money मतलब उसके मैंने example दिया 20 do it in the 50 whatever but this इसको zero पर लाना है या तो ये कर लो ये फॉर्मूला इसलिए किया तो ये करो विच इज नॉट पॉसिबल मेरे इस केस में नहीं है 40% है मुझे पता है 40% भी नहीं है लेकिन मैंने इसको बोल ही जाना बेटा नहीं आई एम जस्ट रिप्लाई एक्चुअली यू आर नाउ इन द विनिंग स्ट्रीक ओके प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग अगेन एंड अगेन डिक्रीजेस You should keep that in your mind. You are telling stop how much amount you are increasing that trade. Trades में तो कोई फर्क ही नहीं है. मैंने exit और entry नहीं बता रहा हूँ मैं. See, यहाँ देखो. अगर आप बेट करोगे तो 30% आपका रिस्क रहेगा बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा
30% risk of ruin, which means out of 100, 30% chances are you will be ruined. Zero. And which is huge. 30% is certain, almost certain. Risk of ruin, मैंने बोली बोला, risk of ruin has to be zero. मैंने बोला, either win loss ratio increase कर सकते हो, which is not possible for me. मैंने बोला ना, initially capital बढ़ाने के लिए make borrowers, you will save करो, कुछ मत करो, capital बढ़ाओ. आप वो नहीं returns नहीं बढ़ा सकते. इसमें so from where to bring capital? Back borrowers. Back borrowers. I tend to add to this that what you can do with this is you can commit 5% of your capital to a trade and you can always average a winning trade. You know, you can always commit more to a winning trade and you can always stop your trade. What management is all about? My point is. रिस्क आपको पता होना चाहिए. अगर आप 100 रुपया 20 रुपए लगा रहे हो, जीरो के हेडेड हो, बहुत तेज गाड़ी जा रही है, द ट्रेन इज वेरी फास्ट टू जीरो. और ये अगर आप लोग एक्सपीरियंस नहीं है, अगर बुल मार्केट के एंट्रेंस है 2008 की स्टोरी सबको पता है, तो दैट इज अ शिट मार्केट. केली में और इसमें इसमें आपको बेट साइज बता रहा था, ये जो मिल रहा है ये आपके पोर्टफोलियो का ओवरऑल जीरो प्रोबेबिलिटी रिस्क ऑफ रूइन. मतलब इस इट इज एक्चुअली टेलिंग द लॉन्गेविटी ऑफ योर पोर्टफोलियो. टेली इज एक्चुअली टेलिंग व्हाट इट ऑप्टिमाइज बेस्ट पॉसिबल रिटर्न्स इन द बारे. कितने रुपए मिलेंगे, कितने जाएंगे, उसकी हम बात नहीं कर रहे. यहाँ पे हम केवल इसकी बात करेंगे कितनी बार आप जीतोगे और कितनी बार हारोगे, कितना जीतोगे कितना हारोगे, नहीं अबाउट आप कितनी बार जीतोगे कितनी बार हारोगे. तो अगर आपने 5 बार लगाने की सोची है तो 30% चांस है कि आप जीरो. इसका पे ऑफ नहीं है. क्या होगा रिवर्सली फर्स्टली जस्ट गिव मी इंडिकेशन व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट माय बिजनेस टाइम तो मैं आपको जस्ट इंडिकेट कर रहा हूं ऑन द प्रॉब्लम राइट ये विद यू लेफ्ट और स्किल ये बहुत बड़ा अगर तुमको मिलते हैं मैथमेटिशियन और स्टैटिस्टिशियन सक्सेस फॉर्मूला. And analysis statistical is उसमें luck को भी analyze किया है. The wonderful is thing luck को statistics में convert किया है. I have not put that. अगर आप book देखेंगे तो he has drawn the probability of luck also. तो बोले कि किसी player का skill कितना luck कितना situations में आया. This is where he found trading or accomplish. Somewhere Mohan signed luck. That is what happens when we are betting the news. We don't know what. इसीलिए रिस्क ऑफ रूइन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि मल्टीपल टाइम्स आपको करना है तो आप उस पर नहीं डिपेंड हो सकते. तो कुछ 10-12% There's no opinion, I don't know. मतलब what do I say? मैंने बुक से लिया, उसका डेरिवेशन इसलिए लिखा है क्योंकि इस पे बहुत लोग आर्ग्यू करते हैं. लक का मैंने एक बार डाला भी था, व्हाट इज लक, इट इज अ अननोन फ्यूचर इवेंट, इट गोज इन माय फेवर और डोंट. उसको लक बोलते हैं. मतलब कि उसके भी ऊपर भी बुक्स पढ़ी, अपन यहाँ पे नहीं डिस्कस करेंगे. हाउ टू इंक्रीज योर लक भी अभी डिस्कस कर रहे हैं. What we can do is this is a basic thing. He is using the fund. 30 years of their life to a single book. आपने ऐसा नहीं नोट्स मैंने जो बनाया है
सबका बड़ा नोट बना दैट इज अ गुड थिंग आई एम स्टैंडिंग थिंग दैट आई एम टेलिंग यू द होल वर्ल्ड दैट इज अ गुड क्वेश्चन इट्स अमेजिंग टू नो दैट जब मैं इक्वेशन बना रहा था मैंने कहा कि और भी कुछ और भी कुछ और भी क्वेश्चन है कि मुझे पता लक स्किल अपन को हार्नेस स्किल करना है और इसको करना है दो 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 मैंने आप बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं सोचते रहने कि यार अपन इतने अच्छे होंगे हमारे से कैसे होगा राइट स्टॉक इज द सीपीएम ऑन एक्सपेंस एंड कंपनी वाज इन मूवमेंट ऑफ वेरी स्टॉक क्लाइम बट फॉर बाय द ओवरऑल स्टॉक मार्केट एंड द सेक्टर द स्टॉक बिलियंस दैट इज व्हाई फ्रॉम मीन रिवर्जन दैट आई वांटेड टू टेक फॉलो मेरे सामने है ट्रेंड इज द बेस्ट एंड द फर्स्ट पार्ट तो नीचे का 20 ऊपर का 20 जाने Yes, it's only 30% of the stock's movement. That is attributable to stock-specific factors like management, running your inventory. So, aapko matlab, try to find the take-homes, try to find in a bull market, that means a strong market, find strong sectors, and then find strong stocks. The probability is like, now they have 30% of stock ka karma. So, 70% is taken into account. The brilliant over the laughing around is for average fall day like simple simple cheating time. This is the statistics now. This is the argument about the does it prove, it hasn't been proven that we have proven for this knowledge research. US market is 1929 to 2000 the index percent index all time high pe market was making a new high. तो कितने परसेंट स्टॉक्स थे जो ऑल टाइम हाई से थोड़ा नीचे या ऊपर 0% ऑल टाइम हाई पे ही थे वो 6% थे तो रफली 35-40% जो भी होगा इसके अलावा मिलेगा 100 माइनस दिस फिगर 30% नीचे होगा बियर मार्केट मान लें बियर मार्केट में वो स्टॉक डिस्पाइट मार्केट मेकिंग न्यू हाई तो रफली 35-40% कुछ होगा दे आर इनटू देयर बियर मार्केट ऑफ देयर ओन इन अ बुल मार्केट उसके बाद से छह महीने आप प्री फिल्टर जो भी लगे ट्राई टू फाइंड दो स्टॉक्स एक्चुअली in the strongest sector in the market is strong so 70% mein nahi hai 30% aapka stock ka baki system wo right right sab kuch hai that is the top down approach that yes that's the approach you should take rather than being a genius and fishing from bottom who only bola so the brilliant is at bottom and then the bottom is padega we don't want that when I bola I am not brilliant enough to find that then mere ko nahi pata kya hai niche ka 20% jana to bolu jo mission friend अभी मार्केट हाई पे है 70% हाई पे हो नहीं 50% ऑफ देयर 30% की रेंज में ऑफ देयर ऑल टाइम हाई के 30% रेंज में ऑफ स्टॉक्स नॉट आई एम नॉट रन दैट मजबूरी है बिल्कुल और क्लास में दिस मटेरियल फर्स्ट टाइम परफेक्ट प्रॉफिट नॉट मैटर व्हाट डज इट से द सम टोटल ऑफ द ये पोटेंशियली आपके सिस्टम के जो बॉटम मोस्ट है और हाई मोस्ट है जो परफेक्ट प्रॉफिट हो सकता था वो कितना है अनअचीवेबल है आप समझ गए आपने सिस्टम बनाया है लेकिन प्राइस को अलग रहता है तो जो परफेक्ट प्रॉफिट हो सकता था दिस इज व्हाट इज कैलकुलेशन मॉडल एफिशिएंसी क्या बोलता है कि नेट प्रॉफिट जो आप निकालते हैं सिस्टम से और परफेक्ट प्रॉफिट जो पॉसिबल है वो ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज मोर देन 5% इट्स अ वेरी गुड सिस्टम ट्रेडिंग
I'm not actually done that timely enough. I would actually look into this. In the right system, and does it capture this much swings in between every the system of the car camera? Why did I tell you this? Please don't understand. Very much. थोड़ा सा बोलियर गिव करने के लिए छोटे से क्विज है, थोड़ा सा गिफ्ट भी है. The closing value, yeah, it's a good one. Closing value as on 28 November, yani yesterday, is 11303. What is this? Mid-cap index. IT index. CNX IT. Anybody? Aishir. Nobody. I think this room और ये अपना एक बेसलाइन इंडेक्स है. अच्छा इंडेक्स. हाँ हिंट दे दिया उसका लेवल है. ऑटो और ये 94-93 से चालू हुआ जैसे जिस दिन निफ्टी शुरू हुआ ये शुरू एमएससीआई इन सीएन दैट इज व्हाई आई पुट यू दिस क्वेश्चन क्योंकि अपन सब ट्रेडर्स हैं बोर हो जाएंगे स्टैटिस्टिक्स में. So, should I give the answer without questioning? Now, what is CR? Ye batao na ki isme discussion hua hai ek baar. Train ratio. It has started the first day in your case. That is the Nifty total return index with dividends included. Jiska aapka roach ko level mil sakta hai Nifty. Jo apan puchte din dividend kahan jata hai. ये उसका है फर्स्ट डेसिमल. इट इज द निफ्टी इंडेक्स विद द डिविडेंड ऑफ ऑल द स्टॉक्स. वो आता नहीं है निफ्टी में. इसका रोज का लेवल है. सो यू वुड हैव व्हाटएवर यू एंड हैव इन्वेस्टेड विद डिविडेंड्स इन द सेम रेशियो दैट आपका एंड दिस इंक्लूसिव ऑफ डिविडेंड. यस ये एनएससी से लिया गया है. रोज एक लेवल आता है. मुझे नहीं पता हम लोगों ने कई बार कोशिश भी की डिविडेंड जाता था. This is the level. They have put this. Iska bhi base price 1000 ho gaya. Yes, same. Same. First day started. Change hota gaya usme hafte bhar mein. So everything. So this includes different stocks. Yes. When they are in Nifty. When they are part of the Nifty. When they are part of the Nifty. Ek aur question what is CNX? Thoda easy. Oxen Kings. Yeah, wo the CNX Nifty hai. So Oxen Kings bechega kya? Nifty. Sir, in the name of the vaccine, I'm giving you a gift. Please cap for me. A small token of appreciation. So let's move forward a little faster. GPR, which I use in my portfolio, jo logon ne banaya hai. It is one of the master pieces for Jack Sharma. Jack Sharma pata hai sir. Market index, electron index, expedited. Can give it a ratio. What says? It says some aapka jo bhi return hai, usko lijiye. Aur jab jo monthly losses hue the, overall return divided by monthly losing months ka sum, usko plus that's it. So very simple ratio. Aapko pata hi hai. Aapka total ek saal mein kitna ho, 12 mahine aapne 4 mahine ke uske losing ka sum. So it indicates the ratio of cumulative net gain to the cumulative loss realized to achieve that. Important. Monthly GPRs more than minus 4, more than 1.5 is what? Daily में point plus, obviously it has to be. 0.17. ये लिखना है GPR सब लोग एक बार करिए. मेरे portfolio में है. A trailing 12 month and 24 month GPR is there. बहुत इजी है मतलब आपका मंथली क्लोजिंग देखना है खाली. मतलब इसीलिए मैंने ये स्ट्रेटजी बताया जो बहुत इजीली आप कर सकते हो. सो
इसमें क्या प्रॉपर्टी है अपन, ये थोड़ा सा वैसा लग रहा है कि ये है शार्प रेशियो ऑफ प्रोबेबिलिटी कंडीशन इज अपसाइड प्रोबेबिलिटी ऑफ विच इज बैड इफ इट अपसाइड प्रोबेबिलिटी इज लार्ज राइट विच इज गुड इट इज इंपैक्टेड बाय डाउनसाइड प्रोबेबिलिटी ऑन इट गुड रिफ्लेक्ट्स ऑल डाउनसाइड प्रोबेबिलिटी गुड करने वाले हैं उनके लिए आप जब भी प्रैक्टिसिंग करते हो कोई स्ट्रेटेजी बनाते हो सपोज माय इंडेक्स इज एब्सॉर्बेंट 100 डे मूविंग एवरेज देन वी टेस्ट इट देन वी टेस्ट द फादर्स कुछ भी जैसे आपने बनाया कि मेरा स्टॉक 200 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर हो प्लस ये इंडिकेटर इज तो आपने क्या किया वो 100 दिन के ऊपर था दैट इज द बेसिक क्राइटेरिया ओके इट्स एन एग्जांपल एंड कुछ भी हो सकता है तो आपको क्या है आपने हिस्टोरिकल सैंपल पे ऑप्टिमाइज किया अब वो अनसीन डाटा हो गया जो 100 के बियॉन्ड था उसी स्ट्रेटजी का स्ट्रेटजी नीचे है बेसिक एग्जांपल के लिए क्या स्ट्रेटजी थी कि मैं जैसे एडीएक्स का है ना कि किस के ऊपर लिया और जो भी है 50 पे बेच दिया और उसके एवरेज से बढ़ा बट उसके बाद स्टॉक्स में मैंने 100 के थे It doesn't work in the real market. Why? Because chances of your current trade or current strategy being out of the sample data is there. So it is only one of the best methods of measurement. Simple चीज़ है मैं हम आसान बता देता हूँ आपने डाटा लिया एक इनिशियल फिल्टर बोला कि मैं 200 दिन हुए हैं तो ऊपर के स्टॉक में जो मेरी स्ट्रैटेजी है RSI 14 के ऊपर 30 पे लिया 70 और आपने इनिशियली बोले नहीं यार उस पर कर लिया रिजल्ट अच्छा है तो आपको आउट ऑफ फिल्टर चीजें भी टेस्ट करनी है मतलब ये अपन ने एक आध बार डिस्कशन में जो लोग हैं मैंने बोला कि आउट ऑफ सैंपलिंग टेस्टिंग इज इंपॉर्टेंट जैसे एग्जांपल मैं बताऊं मैं वॉल्यूम को लेता हूं कि 1 करोड़ के ऊपर वॉल्यूम होना चाहिए देन आई हैव माय स्ट्रेटजी तो 1 करोड़ के नीचे वाला वॉल्यूम फिर मैंने टेस्ट करना शुरू किया मैंने लेट अस डू दैट वो हो सकता है कि मेरा 50 लाख का वॉल्यूम में रहे वो सैंपल जो भी है दिखने में तो है तो फिर टेस्ट किया भैया ऐसा नहीं होना चाहिए कि इसके कारण मेरी फिल्टरिंग हो रही हो मतलब आप समझ रहे हैं अगर 1 करोड़ के वॉल्यूम के ऊपर वाले डाटा स्टॉक्स दे रहे हैं 400-800 बाकी जो 1600 में से है दैट हैज टू बी आल्सो टेस्टेड मतलब एनी फिल्टरिंग जो हो रही है आउट ऑफ सैंपल डाटा हैज टू बी टेस्टेड फॉर अ गुड रोबस्ट स्ट्रेटजी ठीक है ले बाय को फिल्टर कर लेंगे यू इट्स अ नेचुरल प्रोसेस आई विल टेल यू हाउ आप इनिशियली नहीं करोगे आप स्ट्रेटजी बना लोगे आप जब स्टॉक लेने जाओगे तो फिल्टर डाल दोगे व्हाट इज गोइंग टू हैपन इट इज गोइंग टू फिल्टर अब क्यों करना पड़ेगा आपको जैसे आप जेड स्टॉक जेड स्टॉक ट्रैक करते हैं ट्रेड करते हैं फिल्टर होगा आप 500 पर ट्रेड करते हैं 500 को ले लिया आपने तो 500 तो चेंज हो रहा है 500 तो चेंज हो रहा है एक दूसरा आप कोई आपको फ्यूचर में पता नहीं है ऑटो सैंपल की इन सैंपल में ठीक है फ्यूचर में मतलब तो आपका वो जो है उस पॉइंट पे वो नहीं पता आपको आपको वो जेड की तरह करेगा फिर आप क्या करोगे दैट हैज टू बी टेस्टेड भाई निफ्टी आपने 50 में ही ट्रेड कर रहा है आप समझ रहे हो अनदर एग्जांपल इज निफ्टी 50 स्टॉक से आप ट्रेड कर रहे हो वो आउट ऑफ सैंपल कभी भी हो सकता है आपको निफ्टी 50 में भी वही स्ट्रेटजी क्या कर रही है पता नहीं मतलब ऐसा ऑप्टिमाइज स्ट्रेटजी नहीं होनी चाहिए मेरा बोलने का मतलब ये है कि जो उसी में काम कर रही है बेस्ट कर रही है बाहर बिल्कुल जीरो है सो दिस इज हाउ वी गो मल्टी मार्केट फॉर सेट ऑफ ओके सेलेक्ट मार्केट सेलेक्ट न्यू विंडोज व्हाटएवर यू दिस यू कैन डू आई एम गोइंग टू डू फास्ट WFP is the way to measure performance of the walk forward test. WFP is the annualized profit जो भी है साइकिल में जो किया
मतलब जो आउटर सैंपल किया ऑपरेटर आउटर सैंपल अपॉन ऑप्टिमाइज इट शुड बी मोर देन 0.1 इट हैज टू बी मोर देन 1 आपकी स्ट्रेटजी अगर इससे कम है तो प्रॉब्लम होगी फ्यूचर में नियर वन इज ऑल्सो इज नॉट पॉसिबल 0.7 0.6 गुड समझ आ गया यहाँ पे किसी को डाउट है तो वहीं के वहीं पूछ लेंगे क्योंकि मेरे आंसर नहीं पूछ लेंगे व्हाटएवर बाद में पूछेंगे तो दिक्कत होगी सो एवरीबॉडी अंडरस्टूड हम टेस्टिंग कर रहे हो और नॉन टेस्टेड जो चीजें हैं उनको दोनों को टेस्ट करना एग्जाम्पल बता दिए जो भी फिल्टर आप लगाते हो आउट ऑफ फिल्टर वाली चीजें टेस्ट करिए तो ये रिश्वत मोन्टे कार्लो का तो गया एनीबॉडी मोन्टे कार्लो हिमांशु जी हेल्प कर सकते हैं तो ये नहीं ये आई नो मे बी यू नहीं मोन्टे कार्लो क्यों मोन्टे कार्लो क्यों Everybody gives me answer what simulation. Yes, we have to run some simulation. And yes, the techniques hai. Simulation ki ki order change hoga, bed size mein changes hoga hai, ya randomly bhi sequence kuch bhi ho. 100 mein kuch bhi ho sakta hai na. 100 ke 100, 10 by 90, 90 10, kuch bhi ho sakta hai. To aapka strategy hai, lekin order to kuch bhi ho sakta hai. Problem kya ho rahi hai ki order kuch bhi ho gaya hai. उसको अपन को कैसे देखना है हाउ विल यू सिमुलेट दैट इस सीक्वेंस में नहीं होगा मेरे को किसी और सीक्वेंस में होगा ये इवेंट माने जहां ये जो क्लियर व्हाट आई एम ट्राइंग टू इंपार्ट मेरे 10 इंडिकेटर स्टार्ट में हुए फिर कुछ और आया फिर कुछ और इस तरह मल्टीपल प्रोबेबिलिटीज आप रन करते हो मल्टीपल तो एक जो एवरेज आता है दैट इज एक्चुअल रिजल्ट वो आपके बेस से नीचे ही होगा ये मैं बता हमेशा द हायर द नंबर ऑफ रिपीटेशन द बिगर मतलब एक चीज बार बार हो रही तो दैट मींस इन मोंटे कार्लो सिमुलेशन दैट मींस इट हैज गॉट अ बेटर सिग्नल एग्जाम्पल ये नॉर्मल इक्विटिंग का अपना सिस्टम ये मोंटे कार्लो सिमुलेशन है मल्टीपल किए अपन ने तो ये ओरिजिनल था और ये वर्स्ट केस आया -25% कट गया है तो इट कैन हैपन मैक्सिमम ड्रॉडाउन 16 नहीं होगा 25 होगा मोंटे कार्लो की ऑर्डरिंग चेंज हो गई कुछ और हो गया ऑर्डर में है दिस हैज टू बी क्लियर मैं इसके एक्सटेंशन में नहीं जा रहा हूँ देयर इज एन एक्सटेंशन नॉट बट वो मैंने सेम चीज़ें डे ट्रेडिंग लाइफ उसी तरह सिमुलेट कर सकते हो आप एंड देन यू कैन डू इट्स इट्स अ मच बेटर होगा अगर आप लोग देखना चाहेंगे तो लाइक स्किप कर देखना फास्ट भूख लग रही है सबको क्या प्लीज डियर ये लास्ट पे ही है ये होता है डोंट लुक इनटू दिस पार्ट मैं कुछ भी दिखाई 100 सिमुलेटेड ट्रेड्स अगर आप लेते हैं तो एंडिंग क्या ये दिस दिस लाइक आपको 100 सिमुलेटेड ट्रेड्स का 50-50 और वो सब जो डाटा डाला तो प्रोबेबिलिटी 1013% तक हो सकता है अब अपन इसमें क्या है कि जब ऑर्डर चेंज होता है यानी कि 10 यूजर स्टार्टिंग में आ गए तो आपके रिटर्न्स चेंज हो जाएंगे सॉल्व रेट्स में ऑब्वियसली रैंडम दिस काइंड ऑफ सिमुलेशन एक्चुअली हेल्प्स
and understanding the average character is always worse than what you think. For a bad news, your bad testing is a bad news. आपकी बैक टेस्टिंग से बता रहा है तो आपका सिस्टम है तो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट स्लाइड ओके ये सबको पता है बेल कर्व डजंट वर्क इन सॉरी आई स्किप दैट दिस इज द मीनिंग ऑफ फैक्टर्स द एक्सट्रीमली लेस प्रोबेबल सिनेरियो तीन सिग्मा में कितने वो आ जाते हैं कितने परसेंट प्रोबेबिलिटी 99.7 यस 99.7 सो ऑब्वियसली फैक्ट इज मतलब इसके बियॉन्ड मतलब इसकी प्रॉबर्टी 0.3% ही थी लेकिन यहाँ नहीं होता अपने ये एक्सट्रीम इवेंट्स आर क्वाइट कॉमन सो बेल कर्व डजंट वर्क इन मार्केट्स रेयर प्रोबेबिलिटी इवेंट्स आर मोर फ्रीक्वेंट इन आवर मार्केट्स एज कंपेयर्ड टू स्टैटिस्टिक नॉर्मल स्टैटिस्टिक सजेस्ट ओके एग्जाम्पल देखा होगा By that measure, black hole is 25 sigma. 27 sigma, you can understand it is like trillion of years. Me, one part will only change. Today, that is frequently, but this is only the case with normal distribution. Yes, so that is why I am trying to say. That is what I am trying to suggest. The normal bell curve won't work. The fact is, so the these kind of extreme events are more and more probable, likely in our markets. So always prepare a strategy for extreme events, also. Like circuits, your company. आपकी स्ट्रैटेजी में अगर इसीलिए मैंने यूनिट्स का बोला आपकी कंपनी बोलते डब्बा होगा इनको क्या करूँगा अगर आपने 2 लाख लगाया तो जियो बैठ तो अगर 25,000 लगाए तो ठीक है यार चलो एक पार्ट किया विल फाइट अगेन वेलकम माइल रैंडमनेस ऑल ऑफ वाइट रैंडमनेस टिपिकल अकरेंस इज एवरेज ये टिपिकल ये विनर टेक्स ऑल ये दिस इज व्हाट इज हैपनिंग नाउअडेज वर्ल्ड वाइड जो बास्केटबॉल या मूवीज का शाहरुख खान जो अलगा और उसके बराबर का एक एक्टर है ठीक ठाक ही है उन्होंने डिफरेंस देखेंगे तो इट लाइक विनर इज टेकिंग ऑल द मनी दिस इज व्हाट इज हैपनिंग वेलकम नहीं हो रहा उसमें कुछ होता नहीं है चेंजेस में चेंज लीप्स होता है इसमें सडन चेंजेस होते हैं ब्रेकडाउन हार्डकोर रेटिंग ये ध्यान रखना हार्डकोर रेटिंग स्केलेबल सो पावर लॉ चलता है ये एग्जाम्पल है ये इक्वल टू है नंबर ऑफ पीपल 1 करोड़ से नहीं इसमें क्या एग्जाम्पल है एलए जो की जगह होगी वहां से बहुत सारे रोड एज कम्पेयर टू बाकी जगह सो वेरी फ्यू रोड कई जगह यहाँ कम लिंक्स है और कई जगह से एक्सट्रीम लिंक्स है दिस इज व्हाट पावर लॉ इज अबाउट सो दिस काइंड ऑफ स्टैटिस्टिक्स वर्क इन आई एम कंक्लूडिंग इन माय लास्ट देखो बिगेस्ट हिस्ट्री ऑफ मैथ्स मिलियंस ऑफ इयर्स हैव पास्ड मिलियंस ऑफ थ्योरम्स डिराइव्ड मिलियंस ऑफ फॉर्मूलास स्टिल टेक्स इट फॉर मी And then my references. Thank you. Any questions, any queries, any doubts? Sir, we will be breaking for lunch. When you talk about trend following the pattern of trading, what is an optimal time frame that you can I'm an end of a day trader. Yeah. Cannot trade in the day. I mean, operation data. So my time frame is end of day. I just pushing orders. I track. Sometimes I 3:20. I ask my person whosoever is punching my orders. I have a very good team supporting that. I just tell them in the morning. AMO I put for buying. If it comes to that level, I buy. What happens? I'm a breakout trader. I'm a breakout. So next day order put. But my aim is to make it. SL जो है, 10% चलो. Breakout. मतलब जो exit level. तो उसमें आई प्लेस में ऑर्डर जो नहीं है बाहर है भले वो 100 टाइम्स जाए कैन नॉट प्रेडिक्ट आई बाई ओनली व्हेन माय रिस्क इज अंडर 10% एंड व्हेन अगर अगले दिन हाइपोथेटिकली वो 2% के नीचे उड़ जाता है फ्रॉम ब्रेकआउट लेवल व्हिच इज एक्चुअली माय ट्रेड ब्रेकआउट इज माय ट्रेड ब्रेकआउट पे लिया है आइडियली बट क्लोज पे मान के उसके अंदर नहीं आ सकता मतलब दिस इज माय वो इंट्राडे वाला का अलग होगा बहुत सारे लोग 20 साल से हैं बिलियंस ट्रिलियंस आई थिंक यू कैन कैरी